तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme C65 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में डिसेबल होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और दो इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा, जिसको करने के बाद आपका Realme C65 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme C65 5G की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले ऊपर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है मोनो ऑडियो। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। उसके बाद आपको मोनो ऑडियो लिख के ओके कर देना है। यहाँ पर यह सेटिंग आपको मिल जाएगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत इन्हेंस हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। इसको करने के बाद आपको बैक आना। दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ, साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है तो इसको भी आपको कर देना है। अब सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग, आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। देन नीचे आने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे आना। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम करके एक सेटिंग आपको दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में डिसेबल होता है तो इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Realme C65 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यह आपके आवाज़ को बढ़ाने के लिए सेटिंग दिया होता है। यह बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। अब आपका आवाज़ ठीक हो गया है। अब आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट आएगा। तो यह दोस्तों आपको Realme C65 5G फ़ोन में 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।